हेलो दोस्तों, वेलकम टू अब्बास मोबाइल ऑफिशियल। दोस्तों मेरे पास ये आइटल IT 5608 मॉडल नंबर का सेट है और इसमें जो है वो जब मैं इस सेट को चलाता हूँ तो क्या होता है कि कीपैड का वॉल्यूम आता है। ये कीपैड बीप साउंड है, यानी आप इस कीपैड बीप साउंड को किस तरीके से बंद कर सकते हो, यही मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। जिस भी ऑप्शन पर आप जाते हो तो वो वही बोल के बताता है कि आप इस ऑप्शन पे आ गए हो या आप इस सेटिंग पर जा रहे हो, यही चीज़ इसमें बता रहा है। ठीक है, तो इसको किस तरीके से किंग वॉइस सेटिंग होती है जिसको हमें ऑफ़ करना होता है। ठीक है, अगर हम इसको सेटिंग में आके देखते हैं तो हमको यहाँ पर सेटिंग में कहीं भी ये ऑप्शन हमको नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ से इसका एक अलग से, ये देखिए हम 1 2 इसको प्रेस करते हैं तो ये सब कुछ इसका बीप साउंड है, कीपैड बीप साउंड। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट नंबर पर आपको यहाँ पर किंग वॉइस दिख रहा है, तो यहाँ पर जो किंग वॉइस का ऑप्शन है इस पे जाना है और इस जो फर्स्ट नंबर पर इसको है, इस सेटिंग को यहाँ पर जाकर इसको कर देना है ऑफ, तो ये हमारा जो है वो सही हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आप हमारे लेटेस्ट वीडियोस के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस